हमें ये अंदाज़ा तो था कि लैंडस्लाइड होगी, बट इतनी ज़्यादा होगी ये नहीं सोचा था। जब मैंने साथ वाले घर देखे जो आधे डूब चुके थे, तब मैंने भागने की तैयारी कर ली। सबसे इम्पोर्टेंट है हमारे डॉक्यूमेंट, क्योंकि इनके बिना हमारी कोई वैल्यू नहीं। एक दिन पहले की शाम इतनी खूबसूरत थी और इतना प्यारा व्यू है, किसने सोचा होगा कि हमारा कल कैसा होगा। रात के 10 बजे बारिश होने शुरू हुई थी और कंटिन्यूसली पूरी रात होती रही। सुबह के टाइम तो ये बारिश बहुत ही खूबसूरत लग रही थी, बट किसने सोचा था कि ये ऐसा तूफान लेकर आएगी। सुबह के टाइम तो सब ठीक ठाक था, बट हाँ बारिश बहुत तेज़ हो रही थी। फिर अचानक से घर के बैक साइड लैंडस्लाइड होना शुरू हो गई, जहाँ से बिल्कुल लग ही नहीं रहा था कि लैंडस्लाइड हो सकती है, वहाँ से तो 2-3 घर नीचे आ गए। और फिर थोड़ी ही देर में मेरे घर के दूसरी साइड से भी पूरा मलबा नीचे आने लग गया। इस साइड भी होने लगी और दूसरी तरफ भी हो रही है। सिर्फ जो सेंटर की जगह यही सेफ है अभी तक। अभी ये जगह ऐसी है और देखना थोड़ी ही देर में इस जगह का तहस नहस हो जाएगा।